इंग्लिश आती तो है किंतु बोलते वक्त उलझ जाते हैं। सही उच्चारण का पता नहीं है। अब दिक्कत नहीं आएगी। सीखिए हमारे साथ। Good morning, students. Today we will learn correct pronunciation of G, where it should be pronounced as J and where it should be pronounced as G. हमें ये कन्फ्यूजन दूर करना है कि G को J कहाँ बोलना और G को G कहाँ बोलना है। तो सुनिए, if it is followed by E, if it is followed by E, अगर G के बाद E आ जाए, इट गिव द साउंड ऑफ जय, ये जय का उच्चारण देता है। जैसे पेज, बेज, केज, सेज। लुक एट हेयर, जी को चेक कीजिए। जी, इन सभी वर्ड्स में जी के बाद ई आया है, जी के बाद ई आया है। इट हैज़ बीन फॉलोड बाय ई, ई आया इसके बाद, तो इसका उच्चारण रहा है जय। क्या रहा है? जय। नेक्स्ट, इफ जी इज फॉलोड बाय आई, अगर जी के बाद आई आ जाए, इट गिव द साउंड ऑफ जय, इट गिव द साउंड ऑफ जय। अगर इसके बाद आई आ जाए तो ये किस चीज़ की आवाज़ देती है? ये आवाज़ देती है जय की। किस चीज़ की? जय की। एग्जाम्पल देख लीजिए, जिंजर, जीस्ट, जायंट, जिन। लुक एट दिस वर्ड्स हेयर, इन ऑल दिस वर्ड जी हैज़ बीन फॉलोड बाय आई, जी के बाद हर वर्ड के बाद आई आया है, तो इन सब में इसका उच्चारण हुआ जय। तो जी बराबर गए, इट इज़ द मेन प्रोनाउंसिएशन ऑफ जी। जी का जो मुख्य उच्चारण है वह गय होता है। आई और ई को छोड़ के, वाई को छोड़ के, जहाँ पे भी हमें जी उच्चारण करना है तो हम उसको उच्चारण करेंगे ग। जैसे गॉड, गेट, बिग, गुड। यहाँ किसी भी जी के बाद वाई आई ई नहीं आया है, तो हमें क्या है? जी का उच्चारण ग करना है। तो स्टूडेंट्स, ये था जी का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, जय और ग। लर्न इट एंड देन नेवर मिस्टेक अबाउट दिस। ओके, थैंक यू।